Hello everyone, my name is Subhabrata Nayak, and today we are going to discuss another topic from the Plus 2 First Year CHSE book, English book from Invitation 1, and the name of the topic is The Cancer Fight from Hiroshima to a Hostel. So I'm going to deliver this particular topic in English to English, or somewhere, if it is necessary, then I'll also speak it in Hindi language. Well, we talk about this topic. It's called as a cancer fight from Hiroshima to Hostel. You can see the picture of the writer, Ritsuko Komaki, right? So Ritsuko Komaki is a radiation oncologist, like oncologist they, and in the hospital called UT MD Anderson Cancer Center, right? जहाँ पे वो एक means MD के हिसाब से, oncologist के हिसाब से, radiation oncologist के हिसाब से means काम कर रहे थे. Now, let's go to the topic. So before we go to the topic, let me discuss about the author. So author के बारे में discuss करते हैं. So, who is actually Dr. Ritsuko Komaki? We knew that. So, हमे पहले से ही पता है कि he is a radiation oncologist at MD Anderson Cancer Center in Houston, USA. में. And he also supports that proton therapy, जो कि सब proton therapy को support करती थे. So, what do you mean by proton therapy? So, proton therapy अगर देखा जाए, तो ये type का treatment है, जो कि cancer patient को दिया जाता है. Now, so उनका ये जो topic है, so cancer, the cancer fight from Hiroshima to Houston, so it tells about the author's childhood age, as well as it tells us means how he became a radiation oncologist. So अगर देखा जाए तो ये author के life के बारे में discuss करते हैं. And as well as author अपने means purpose को point out करते हैं कि किस हिसाब से वो radiation oncologist बने. Now let's go to the first unit. So पहला unit में ये दिया गया है, during the final stages of World War II in 1945. So two atomic bombs were dropped on the cities of Hiroshima and Nagasaki in Japan. So हमें पता है कि World War II जो कि फाइनल स्टेज में पहुंच गया था, सो ये 1945 में मींस जबकि दो एटॉमिक बॉम्ब्स राइट हिरोशिमा एंड नागासाकी जो कि जापान में है, सो दोनों सिटीज के ऊपर गिराया गया था. सो द ऑथर स्टेटेड दैट द लिटिल बॉय वाज ड्रॉप्ड ऑन द सिटी ऑफ हिरोशिमा ऑन 6th ऑफ अगस्त 1945. सो लिटिल बॉय इज इंडिकेटिंग टू अगेन अ स्मॉल राइट मींस अ स्मॉल साइज न्यू atomic bomb, right, which was put on means 6th of August 1945 on the city of Hiroshima and followed by Fat Man. So in that case, you can talk about means both are nothing but the atomic bombs. But pehle kya hua, pehle means a small bomb, right, a small size of bomb, right, which contains with less amount of, you know, means atomic power, right. So, बहुत कम अमाउंट का एटॉमिक पावर था, सो जो कि मींस हिरोशिमा में 6th ऑफ अगस्त 1945 को गिराया गया था, इसी के वजह से उसको लिटिल मैन कहा जाता है. बट उसके बाद इमीडिएटली 9th ऑफ अगस्त राइट 1945 को मींस और एक बम डाला गया, कहाँ पे, नागासाकी में, राइट, एंड इट वाज कॉल्ड एज अ फैट मैन, राइट, वेयर द क्वांटिटी ऑफ एटॉमिक एनर्जी वाज ह्यूज. So the title itself is indicating, right, that that the title itself is indicating what do you think relates Hiroshima to Houston in the USA. So kis hisab se Hiroshima to Houston, right, Houston jo ki USA mein locate hai, right, Houston jo ki ek USA ka city hai, so Hiroshima se leke Houston tak kaise related hai, so ye particular story point out karta hai. So let's go for the read the following unit of the text, right, and we will come to know, हमें ये
यहाँ पे इंफॉर्मेशन भी मिलेगा कि किस हिसाब से राइट डॉक्टर रिट्सुको कोमाकी का कोमाकी के जो कंट्रीब्यूशन है किसके ऊपर, मीन्स ट्रीटमेंट ऑफ रेडिएशन रिलेटेड एलिमेंट्स। सो जो डिजीज राइट जो कि डिमांड करते हैं रेडिएशन ट्रीटमेंट, सो उनमें रिट्सुको कोमाकी का क्या कंट्रीब्यूशन है। नाउ व्हेन यू टॉक अबाउट दिस द टेक्स्ट बिगिंस दैट बाय सेइंग डॉक्टर रिट्सुको कोमाकी राइट वॉज लिविंग विथ हर फैमिली नियर ओसाका। सो जापान में ओसाका का एक सिटी है, सो जहाँ पे रिट्सुको कोमाकी एंड उनके जो फैमिली मेंबर वहाँ पे रहते थे। सो जब वहाँ पे एटमिक बम एक्सप्लोड किया गया राइट सो जो कि मीन्स नेटिव प्लेस हिरोशिमा राइट ऑन हर नेटिव प्लेस हिरोशिमा इन द ईयर ऑफ 1945। सो 1945 में जब मीन्स एटमिक बम एक्सप्लोड किया गया राइट सो उनके नेबर में सो उनके पड़ोसी में, सो एट द सेम टाइम द फैमिली रिटर्न्ड टू द डिवास्टेटेड सिटी व्हेन शी वाज 4। सो बट द फैमिली रिटर्न टू द डिवास्टेटेड सिटी व्हेन शी वाज 4। सब वो जब वो 4 साल के थे राइट तभी वो मीन्स उनके फैमिली मीन्स उस सिटी को रिटर्न किए राइट। इट मीन्स दैट समहाउ कॉल्ड अज इट द सिटी इज कम्प्लीटली डिस्ट्रॉयड। एंड यहाँ पे ये भी दिया गया है कि कोमा की किस हिसाब से ग्रीव अप किए थे। सो कोमा की ग्रीव अप और विटनेस टू द लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स। सो कोमा की रिचुको कोमा की वाज एन एविडेंस राइट दैट हाउ दिस मीन्स एटमिक बॉम्ब मीन्स इफेक्ट अ लॉट राइट किस हिसाब से ये एटमिक बॉम्ब मीन्स कितने मात्रा में इफेक्ट किया था, विच लाइकली कंट्रीब्यूटेड हेविली टू द डेथ्स ऑफ अबाउट हाफ हर रिलेटिव्स। सो इस मीन्स एटमिक बॉम्ब के एक्सप्लोजन से मीन्स समहाउ कॉल्ड एज मेनी मेंबर्स और मेनी रिलेटिव्स व्हिच इज स्टेटेड एज हाफ आवर रिलेटिव्स। सो आधा करीबन आधा रिलेटिव्स मीन्स जो कि हु अफेक्ट इनटू इट और अफेक्ट बिकॉज ऑफ दिस एक्सप्लोजन ऑफ बॉम्ब्स राइट। इवन रिट्सुको कोमाकी के जो फादर थे वो भी इस पर्टिकुलर एक्सप्लोजन के वजह से मीन्स उनका भी डेथ हुआ था। सो लाइक मेनी जापानीज शी डेवलप्ड बोथ अ फैसिनेशन विथ एंड फियर ऑफ रेडिएशन। सो बहुत सारे जापानीज मीन्स के दिमाग में ये डर था किसके ऊपर, रेडिएशन के ऊपर लेके राइट क्योंकि ये जो एटॉमिक बॉम्ब था सो जिसके रेडिएशन के वजह से, रेडिएशन मीन्स इंडिकेटिंग एज अ रेज राइट किरण राइट। सो रेडिएशन और ये जो किरण के वजह से व्हाट हैपेंड मेनी ऑफ द पीपल गेट अफेक्टेड। सो किरण समझ में आता है दैट्स कॉल्ड एज रेज लाइक सन सन का सूरज का किरण होता है राइट सन्स रेज। सो सिमिलर टू दैट मीन्स दिस एटॉमिक बॉम्ब्स एनर्जी और दैट्स कॉल्ड एज रेडिएशन ऑफ दिस एटॉमिक बॉम्ब मीन्स व्हिच एक्चुअली अफेक्ट अ लॉट ऑफ पीपल राइट। सो यहाँ पे बहुत सारे जापानीज मीन्स के दिमाग में एक डर था रेडिएशन को लेके। सो इवन राइटर रिट्सुको कोमाकी अब मीन्स यहाँ पे ये भी बोल रहे हैं कि व्हेन हर क्लोज फ्रेंड सदाको ससाकी डाइड एट एज 11 ऑफ रेडिएशन रिलेटेड ल्यूकेमिया। सो हु इज सदाको ससाकी। सो सदाको ससाकी कौन थे ना, शी इज द क्लोज फ्रेंड ऑफ मीन्स रिट्सुको कोमाकी। सो मीन्स रिट्सुको कोमाकी के सदा मीन्स रिट्सुको कोमाकी के जो क्लोज फ्रेंड उनका नाम सदाको ससाकी था एंड शी डाइड राइट एट द एज ऑफ 11। सो वो भी मीन्स इस एटमिक बॉम्ब के एनर्जी की वजह से और एक्सप्लोजन की वजह से उनका भी डेथ हुआ मीन्स सिर्फ 11 साल में राइट। सो एंड शी वॉज अफेक्टेड विद द रेडिएशन रिलेटेड ल्यूकमिया। सो वट डू यू मीन बाय ल्यूकमिया ना, ल्यूकमिया एक कैंसर की तरह ही होता है राइट और कैंसर ही है राइट जिसके वजह जो कि रेडिएशन रिलेटेड है राइट। सो और इस रेडिएशन की वजह से हुआ था और जिसकी वजह से उनके दोस्त का मंज़ा डेथ हुआ था। सो कुमाकी वोड टू बिकम अ कैंसर डॉक्टर जिसके वजह से कुमाकी ने प्रॉमिस किया। सो वोड VOWED वोड मीन्स कॉल्ड एज अ प्रॉमिस्ड। सो कुमाकी प्रॉमिस्ड हियर टू बिकम अ कैंसर डॉक्टर। सो हमें यहाँ पे ये पता चलता है व्हाई शी वांटेड टू बिकम अ कैंसर डॉक्टर। वो कैंसर डॉक्टर ही क्यों बनना चाहते थे ना, बिकॉज शी फाउंड हाउ हर फादर वॉज डाइड राइट बिकॉज ऑफ दिस रेडिएशन
So she also found that how her close friend Sadako Sasaki died at the age of 11 because of this radiation-related leukemia. So radiation-related leukemia के वजह से मींस किस हिसाब से उनका दोस्त का मींस एज वेल एज उनके मींस फादर का डेथ हुआ था, जिसकी वजह से उन्होंने प्रॉमिस किया था कि वो कैंसर डॉक्टर बनेंगे. सो आज अगर देखा जाए तो डॉक्टर कोमाकी हैज लर्न हाउ टू अप्लाई रेडिएशन क्रिएटिवली एंड नो लंगर फियर्स इट. सो वो पहले जितने जिस हिसाब से मीन्स रेडिएशन और ये जो एटॉमिक रेडिएशन को डरते थे, नाउ शी डजंट डू दैट. सो वो अभी डरते नहीं है. सो डॉक्टर कोमाकी हैज अंडरस्टूड, उनको पता चल रहा है और वो कर भी रहे हैं. What? Now, Dr. Komaki has learned, right? So it means she knew how to use that radiation creatively and no longer fears it. So उनको means पता है किस हिसाब से radiation को means use किया जा सकता है और radiation को डरना भी नहीं चाहिए. So वो अभी इसको कभी डर भी नहीं रहे हैं. So instead, आज clinical section chief. So अभी radiation means Ritu Komaki means जो पोजीशन अक्वायर किए हैं, सो दैट पोजीशन इज कॉल्ड एज शी शी इज द मींस चीफ ऑफ द क्लिनिकल सेक्शन. सो क्लिनिकल सेक्शन के वो चीफ हैं एंड उसके अलावा वो प्रोग्राम डायरेक्टर भी हैं. कहाँ का? ना थोरासिक रेडिएशन ऑन्कोलॉजी एट द यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास, राइट, MD एंडरसन कैंसर सेंटर इन हॉस्टन. सो अगर देखा जाए वो प्रोग्राम डायरेक्टर भी हैं एंड एज वेल एज मीन्स वो मीन्स क्लिनिकल सेक्शन के चीफ हैं. कहाँ पे? ना थोरेसिक रेडिएशन ऑन्कोलॉजी एट द यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास. सो टेक्सास MD एंडरसन कैंसर सेंटर के, राइट, एंड दिस पर्टिकुलर कैंसर सेंटर इज लोकेटेड इन हॉस्टन, USA. सो शी यूजेस इट इन इंक्रीजिंगली सोफिस्टिकेटेड वेज टू फाइट कैंसर, राइट. सो ऑथर यहाँ पे ये पॉइंट आउट कर रहे हैं कि किस हिसाब से वो रेडिएशन को यूज कर रहे हैं, राइट, बहुत प्यूरिफाई के हिसाब से और बहुत सोफिस्टिकेटेड के हिसाब से. क्यों ना? जिन जिन को कैंसर हुआ है, राइट, तो उनके ऊपर ये रेडिएशन यूज किया जाता है, राइट. सो द ऑथर ऑल्सो स्टेटेड दैट मीन्स मिस्टर रिचुको कुमाकी इज वन ऑफ द वर्ल्ड लीडिंग रिसर्चर्स एंड एडवोकेट्स ऑफ प्रोटोन रेडिएशन बीम थेरेपी. सो यहाँ पे मीन्स रिचुको कुमाकी वर्ल्ड के सबसे बड़े, राइट, और यू कैन से दैट बड़े बड़े रिसर्चर के साथ उनको कंपेयर किया गया है, राइट. सो इवन रिचुको कुमाकी सपोर्ट्स भी करते हैं किसको? ना प्रोटोन रेडिएशन बीम थेरेपी को. सो प्रोटोन का जो प्रोटोन रेडिएशन ट्रीटमेंट है जो, सो उसको वो सपोर्ट करते हैं किसके लिए? ना कैंसर पेशेंट के लिए. सो प्रोटोन रेडिएशन बीम थेरेपी और प्रोटोन रेडिएशन बीम ट्रीटमेंट सपोज टू बी यूज विथ होम? ना दोज ऑफ द पीपल हु आर अफेक्टेड विद द कैंसर, राइट. सो उनके हिसाब से मीन्स प्रोटोन रेडिएशन बीम थेरेपी एक इमर्जिंग ट्रीटमेंट है, राइट. सो इट मीन्स वॉट? इट इज नथिंग बट वन ऑफ द मीन्स फास्ट एंड ऑल्सो इंक्रीजिंग ट्रीटमेंट, राइट, दैट मेनी ऑन्कोलॉजिस्ट कंसिडर द सेफेस्ट. सो ऑन्कोलॉजिस्ट का मतलब क्या होता है? ना दोज डॉक्टर्स हु एक्चुअली ट्रीट कैंसर पेशेंट्स. सो यहाँ पे भी वही किया जा रहा है कि रिचुको कुमाकी जो एक मीन्स कैंसर डॉक्टर हैं, राइट, सो मीन्स वो सोचते हैं कि प्रोटोन बीम थेरेपी इज नथिंग बट वन ऑफ द मीन्स इमर्जिंग ट्रीटमेंट. सो ये एक ऐसा ट्रीटमेंट है जिसके वजह से मीन्स दोज पीपल दो जो लोग कैंसर में पीड़ित हैं उनको ट्रीटमेंट किया जा सकता है और ये ट्रीटमेंट सबसे सेफ है एंड एज वेल एज मीन्स ये बहुत इफेक्टिव भी है, राइट. ये पर्टिकुलर ट्रीटमेंट मीन्स प्रोटोन रेडिएशन बीम थेरेपी बहुत इफेक्टिव भी है और इफेक्टिव अवेलेबल भी है. एंड अकॉर्डिंग टू कुमाकी, सो कुमाकी के हिसाब से क्या हर वर्क इज मच बेटर डन इन द कंटेक्स्ट ऑफ अ यूनिवर्सिटी प्रोग्राम दैन एट अ प्राइवेट इंस्टीट्यूशन. उनके हिसाब से वो जो रिसर्च कर रहे हैं रेडिएशन बीम थेरेपी के ऊपर और उनका जो रिजल्ट है, सो वो रिजल्ट, राइट, मीन्स वो रिजल्ट बहुत अच्छा हुआ है,
राइट, इन द कंटेक्स्ट ऑफ अ यूनिवर्सिटी प्रोग्राम, राइट, यूनिवर्सिटी प्रोग्राम के हिसाब से उनका जो रिसर्च है वो रिसर्च बहुत अच्छा रहा, अच्छा हुआ है, राइट, इन कंपेयर टू एनी ऑफ द प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस, राइट. सो वो ये भी बोल रहे हैं कि किस हिसाब से वो जहाँ पे मीन्स ट्रीटमेंट देते हैं, सो वहाँ के जो पेशेंट्स हैं, राइट, सो वो हमेशा डिमांड करते हैं, सो इंक्लूडिंग ऑल ऑफ आर प्रोटोन पेशेंट्स, लाइक पेशेंट्स अगर कहा जाए दोज पीपल हु आर टेकिंग मीन्स प्रोटोन थेरेपी, जो लोग जो पेशेंट प्रोटोन ट्रीटमेंट लेते हैं और जो लोग प्रोटोन ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं, राइट. तो ऑथर यहाँ पे बोल रहे हैं कि आवर पेशेंट्स इंक्लूडिंग ऑल ऑफ आर प्रोटोन पेशेंट्स, प्रोटोन पेशेंट मीन्स दोज हु आर टेकिंग प्रोटोन थेरेपी, जो लोग प्रोटोन ट्रीटमेंट लेते हैं, सो उन सबको क्लिनिकल ट्रायल्स में रखा गया है. क्लिनिकल ट्रायल्स का मतलब होता है ऑब्जर्वेशन, राइट, जहाँ पे उनको प्रोटोन थेरेपी ट्रीटमेंट दिया जाता है और प्रोटोन थेरेपी ट्रीटमेंट देने के बाद सो उनको ऑब्जर्वेशन में रखा जाता है, राइट. ऑथर यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि मीन्स विच मॉनिटर रिजल्ट्स ऑन लार्ज नंबर्स ऑफ पेशेंट्स, राइट, सो जिसके वजह से वो कंट्रोल भी कर पाते हैं रिजल्ट को, राइट. सो यहाँ पे बहुत सारे पेशेंट हैं जिनको प्रोटोन बीम ट्रीटमेंट दिया गया है और उनसे जो रिजल्ट आता है, राइट, सो दैट रिजल्ट गिव्स देम द होप, राइट. सो वो ये भी कर रहे हैं कि प्रोटोन बीम थेरेपी देने के बाद वो मॉनिटर करते हैं और देखते हैं रिजल्ट क्या हो रहा है, राइट. उनके हिसाब से शी पॉइंट्स आउट, सो वो क्या पॉइंट आउट कर रहे हैं ना, ये डिफिकल्ट है, इट्स डिफिकल्ट टू ट्रीट पेशेंट्स ऑन ट्रायल्स एट प्राइवेट हॉस्पिटल्स और क्लिनिक्स. सो वो ये बोल रहे हैं कि मीन्स ये बहुत डिफिकल्ट होता है कि कोई भी पेशेंट जो कि कैंसर में पीड़ित है, राइट, उसको प्राइवेट हॉस्पिटल्स में ऑब्जर्वेशन में रखना या तो क्लिनिक में ऑब्जर्वेशन में रखना, राइट, सो और उनको प्रोटोन बीम थेरेपी देना, राइट. सो दे डोंट हैव इनफ मैन पावर, सो दे इज रेफरिंग टू नथिंग बट प्राइवेट हॉस्पिटल्स और क्लिनिक्स. सो प्राइवेट हॉस्पिटल्स और क्लिनिक्स में प्रॉब्लम क्या होता है ना, वहाँ पे पेशेंट्स को ठीक से ट्रीटमेंट नहीं दिया जाता है, राइट, और पेशेंट वहाँ पे डिफिकल्ट फेस करते हैं, राइट, उनको ऑब्जर्वेशन में रखा नहीं जा सकता है. क्यों नहीं रखा जा सकता है, क्योंकि प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जितने मैन पावर होने चाहिए उतने मैन पावर नहीं होते हैं, एंड दे डोंट हैव रिव्यू बोर्ड्स, राइट. सो रिव्यू बोर्ड्स मीन्स व्हाट ना, जैसे यूनिवर्सिटी में रिव्यू बोर्ड्स होते हैं जो कि प्लान करते हैं, जो कि चेक करते हैं, राइट, क्या चेक करते हैं कि किस हिसाब से, राइट, दे डोंट हैव रिव्यू बोर्ड्स दैट कैन चेक ऑन कंप्लायंस ऑफ एलिजिबिलिटी. सो मीन्स प्राइवेट हॉस्पिटल्स में या तो क्लिनिक्स में रिव्यू बोर्ड्स नहीं होते हैं, जो रिव्यू बोर्ड्स क्या करते हैं मीन्स एलिजिबिलिटी को चेक करते हैं, और मीन्स रिव्यू बोर्ड के वजह से मीन्स हॉस्पिटल में क्वालिटी कंट्रोल रहता है, राइट, ट्रीटमेंट में जो मीन्स क्वालिटी होना चाहिए वो ट्रीटमेंट में क्वालिटी कंट्रोल होता है, राइट, क्योंकि रिव्यू बोर्ड बहुत स्ट्रिक्टली क्वालिटी कंट्रोल को रखता है ट्रीटमेंट में, राइट. उसके अलावा भी मीन्स रिव्यू बोर्ड का काम होता है कि देखना कि मीन्स डॉक्टर्स में वो एलिजिबिलिटी या तो वो एबिलिटी है कि नहीं, या मीन्स उनमें वो स्किल है कि नहीं कि वो ट्रीटमेंट ठीक से कर सकें या ना कर सके, राइट. सो ये काम रिव्यू बोर्ड्स का होता है, दैट इज वाई द ऑथर ही स्टेटेड मीन्स प्राइवेट हॉस्पिटल्स और क्लिनिक्स में रिव्यू बोर्ड्स नहीं होते हैं, जिसके वजह से मीन्स प्राइवेट हॉस्पिटल्स और क्लिनिक्स में मीन्स ट्रीटमेंट का जो क्वालिटी होना चाहिए, राइट, वो रहता नहीं है, राइट. सो ऑथर के हिसाब से ये भी दिया गया है, दिस मीन्स पेशेंट्स गेट बेटर केयर हियर. तो आज पेशेंट को प्राइवेट हॉस्पिटल्स या क्लिनिक्स में अच्छा ट्रीटमेंट नहीं मिल रहा है, राइट, और वहाँ पे अच्छे डॉक्टर नहीं होते हैं, तो इसीलिए पेशेंट्स को यहाँ पे बेटर केयर मिल रहा है. बट यहाँ पे बेटर केयर मिल रहा है मतलब दैट्स कॉल्ड एज अ यूनिवर्सिटी में, राइट. सो ऑथर यहाँ पे वही बोल रहे हैं कि ही फाउंड that or she found that in university patients get better care here, or that's called as a yahan pe agar dekha jaye means kaun se place ko yahan pe refer kiya gaya hai
means the University of Texas MD Anderson Cancer Center, right? So वो ये भी बोल रहे हैं, means this means patients get better care here, right? So Ritchiko Kumar की और डॉक्टर Ritchiko Kumar की recently awarded the Joan A. Dale Regatta Foundation gold medal for best educator and teacher. So means डॉक्टर Ritchiko Kumar की को means Joan A. Dale Regatta Foundation की तरफ से गोल्ड मेडल भी मिला है. क्यों मिला है? क्योंकि वो एक अच्छे टीचर भी हैं एंड मीन्स वो एक अच्छे डॉक्टर भी हैं. सो बेस्ट एजुकेटर एंड टीचर के लिए उनको अच्छा वो मीन्स अच्छा अवार्ड मिला. दैट अवार्ड नेम इज कॉल्ड अच्छा Joan A. Dale Regatta Foundation, राइट. सो ऑथर के हिसाब से द हायर एजुकेशन सेटिंग ऑल्सो अलाउज डॉक्टर कुमार की टू शेयर हर नॉलेज विद फ्यूचर इनोवेटर्स. सो डॉक्टर Ritchiko Kumar की बहुत नॉलेजबल थे एंड उसके अलावा वो बहुत पढ़े लिखे भी थे. हायर एजुकेशन शी हैज डन हर डॉक्टरेट, राइट. वो अपना डॉक्टरेट जो कंप्लीट किए थे और उनका जो बहुत मीन्स पढ़ाई के वजह से उनको डॉक्टर कुमार की को मीन्स डॉक्टर कुमार की हैज गॉट द चांस, राइट, टू शेयर हर नॉलेज. सो मीन्स उनको एक चांस मिला जिसके वजह से वो अपना जो नॉलेज है वो फ्यूचर जनरेशन डॉक्टर्स को मीन्स प्रोवाइड कर रहे थे, राइट. सो डॉक्टर कुमार की शेयर हर नॉलेज विथ फ्यूचर इनोवेटर्स मीन्स फ्यूचर डॉक्टर्स, राइट. द ऑथर हियर स्टेटेड दैट आई ट्राई ऑलवेज टू एजुकेट यंगर पीपल. सो एज अ डॉक्टर वट एवर द नॉलेज शी हैज, सो एक डॉक्टर होने के अलावा मीन्स वजह से मीन्स व्हाट हैपेंड, उनके पास जो नॉलेज था वो मीन्स यंगर पीपल को प्रोवाइड करते थे. सो वो चाहे स्टूडेंट हो, वो चाहे एक ट्रेनीज हो, या तो वो एक पेशेंट भी हो, राइट, सबको वो अपना नॉलेज शेयर करते थे, राइट. और उनका ये कहना था कि टू लिव हेल्दी लाइफ्स एंड अचीव देयर गोल टू हेल्प अदर्स. सो अपने लाइफ को कितने अच्छे से हम मीन्स मेंटेन कर सकते हैं मीन्स जब हम क्या करते हैं मीन्स हम किसी और को राइट सपोर्ट करते हैं या तो किसी और को हेल्प करते हैं. सो दैट्स व्हाट इज कॉल्ड एज द गोल ऑफ मीन्स देयर लाइफ, राइट, एंड अचीव देयर गोल टू हेल्प अदर्स, टू लिव हेल्दी लाइफ एंड अचीव देयर गोल टू हेल्प अदर्स, राइट. सो उनका जो मीन्स एम था, उनका जो ऑब्जेक्टिव था, तो दूसरों को हेल्प करना. कैसे हेल्प करना? बाय प्रोवाइडिंग एजुकेशन, राइट, एंड ऑल्सो मीन्स शेयरिंग हर नॉलेज, राइट. द ऑथर ऑल्सो स्टेटेड इन द सेकेंड यूनिट कि ये प्रोटॉन थेरेपी है क्या, राइट. सो व्हाट डज द ऑथर टेल अबाउट प्रोटॉन थेरेपी, राइट. टू नो मीन्स व्हाट इज प्रोटॉन थेरेपी. सो प्रोटॉन थेरेपी के बारे में ऑथर यहाँ पे ये पॉइंट आउट कर रहे हैं कि व्हाट इज प्रोटॉन थेरेपी. सो प्रोटॉन थेरेपी है क्या, सो उसको जानने के लिए सो ये यूनिट में प्रोटॉन थेरेपी के बारे में दिया गया है. सो इट टेल्स अबाउट प्रोटॉन थेरेपी लाइक अदर फॉर्म्स ऑफ रेडिएशन. सो प्रोटॉन थेरेपी और प्रोटॉन ट्रीटमेंट ये एक टाइप का ट्रीटमेंट है, राइट. सो ये भी उसी टाइप का ही है जिस टाइप में मीन्स लाइक रेडिएशन. प्रोटॉन थेरेपी इज लाइक अ रेडिएशन थेरेपी, राइट. सो उसका सिर्फ नाम चेंज है, अदरवाइज इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ रेडिएशन थेरेपी लाइक अदर फॉर्म्स ऑफ रेडिएशन. सो मीन्स प्रोटॉन थेरेपी एक रेडिएशन थेरेपी जैसा ही है. सो इसका जो मेन एम है, सो दैट इट एम्स आयोनाइजिंग पार्टिकल्स, इन दिस केस ऑफ प्रोटॉन. सो यहाँ पे आयोनाइजिंग पार्टिकल्स जो है प्रोटॉन में, राइट, और इनका जो टारगेट है मीन्स ट्यूमर को डिस्ट्रॉय करना, राइट. सो प्रोटॉन थेरेपी लाइक अदर फॉर्म्स ऑफ रेडिएशन एंड दैट द आयोनाइजिंग पार्टिकल्स विच वी फाइंड आउट इन प्रोटॉन, राइट. सो देयर टारगेट इज ट्यूमर, राइट, एंड दिस ट्यूमर टू बी डैमेज्ड, राइट, एंड अल्टीमेटली डिस्ट्रॉय इट्स कैंसरस सेल्स. सो प्रोटॉन थेरेपी का काम है कि इसमें जो प्रोटॉन थेरेपी में जो प्रोटॉन्स है जिसको हम आयोनाइजिंग पार्टिकल्स भी कहते हैं, राइट, इसका टारगेट ट्यूमर होता है, राइट.
सो वी नो दैट हमें पता भी होता है कि ट्यूमर्स ट्यूमर नॉर्मली कॉजेस और टेक्स द फॉर्म ऑफ कैंसर कैंसर डिजीज. सो उस हिसाब से अगर देखा जाए ट्यूमर इज नथिंग बट अ स्मॉल मीन्स अ फ्लेशी सब्सटेंस इन अ ह्यूमन्स बॉडी राइट. समवेयर यू मे फाइंड आउट मे बी इन हेड. सो आपको हो सकता है आपके हेड में हो या तो आपके पेट में भी हो सकता है राइट. तो ये जो प्रोटॉन थेरेपी है प्रोटॉन ट्रीटमेंट के वजह से मीन्स प्रोटॉन में जो आयोनाइजिंग पार्टिकल्स होते हैं उनका टारगेट होता है ट्यूमर एंड टू डैमेज द ट्यूमर एंड अल्टीमेटली और फाइनली इसका काम होता है इस प्रोटॉन का काम होता है कि कैंसर सेल को ही डिस्ट्रॉय करना. जिसकी वजह से ये जो ट्यूमर बड़े होते जाते हैं. बट प्रोटॉन बीम्स आर मच मोर लोकलाइज्ड एंड पावरफुल देन द एक्सरेज यूज्ड इन मोस्ट मोर एस्टेब्लिश्ड रेडिएशन थेरेपी. अगर देखा जाए ऑथर यहाँ पे प्रोटॉन बीम्स थेरेपी को एक्सरे के साथ कंपेयर कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि प्रोटॉन बीम्स मीन्स कंपैरेटिवली मीन्स यू नो एक्सरे के मुताबिक मीन्स यू कैन से दैट मीन्स प्रोटॉन बीम्स आर मच मोर लोकलाइज्ड एंड पावरफुल. सो ये बहुत इजीली अवेलेबल भी होता है राइट. सो बिकॉज यू कैन फाइंड आउट इन अ लोकल एरियाज एंड ऑल्सो ये बहुत पावरफुल भी होते हैं. मीन्स इसका जो ट्रीटमेंट है बहुत इफेक्टिव होता है राइट इन कंपेयर टू द एक्सरेज. सो एक्सरेज में क्या होता है एक्सरेज यूज्ड इन मोर एस्टेब्लिश्ड रेडिएशन थेरेपी. सो रेडिएशन थेरेपी जो होता है जिसमें किरण छोड़ा जाता है. सो रेडिएशन का मतलब होता है किरण जो कि जैसे सूरज के किरण होते हैं और एक लाइट राइट जो कि मीन्स बॉडी के अंदर छोड़ा जाता है जिसको हम कहते हैं मीन्स रेडिएशन थेरेपी और रेडिएशन ट्रीटमेंट. सो ये जो लाइट बॉडी में छोड़ा जाता है राइट. सो इट एक्चुअली मीन्स यू नो लाइक जब आपका मीन्स कोई एक ब्रून बोन क्रैक हो जाता है या तो मीन्स हड्डी टूट जाता है तो आप क्या करते हो मीन्स डॉक्टर के पास जाते हो वो एक एक्सरे लेता है और एक्सरे में क्या होता है मीन्स एक लाइट आपके बॉडी को देके पास करता रहता है राइट. सो वो जो लाइट है उसको हम मीन्स रेडिएशन कहते हैं और वो रेडिएशन क्या करता है बॉडी को पास करता है राइट. लेकिन यहाँ पे क्या होता है ना ये जो रेडिएशन थेरेपी से मीन्स जिसके वजह से कैंसर सेल को डिस्ट्रॉय किया जाता है. सो अगर देखा जाए ये जो एक्सरे यूज्ड मोर एस्टेब्लिश्ड रेडिएशन थेरेपी. सो जिसके कंपेयर में प्रोटॉन प्रोटॉन जो कि मीन्स आयोनाइज्ड पार्टिकल्स होते हैं सो वो भी रेडिएशन ही छोड़ते हैं लेकिन उनका रेडिएशन मोर पावरफुल होता है एक्सरे के कंपैरिजन में राइट. सो और वो लोकलाइज्ड भी होते हैं इजीली अवेलेबल भी होते हैं. सो इन द लैटर इसका मतलब मीन्स रेडिएशन थेरेपी जो एक्सरे यूज्ड इन मोर एस्टेब्लिश्ड रेडिएशन थेरेपी. सो व्हिच इज नथिंग बट द सेकंड पार्ट द डोसेज इज बिग इनफ टू किल द कैंसरस सेल्स. सो ऑथर यहाँ पे बोल रहे हैं कि ये जो रेडिएशन थेरेपी है राइट और जिसके डोज की वजह से कैंसर सेल्स तो मर ही जाते हैं बट सम रेडिएशन ऑल्सो हिट्स द हेल्दी सेल्स. तो यहाँ पे मीन्स प्रोटोन बीम थेरेपी को बहुत ही मीन्स पावरफुल कहा गया है उसके हिसाब से एक्सरेज राइट ओ जो होता है जिसकी वजह से रेडिएशन ट्रीटमेंट होता है राइट उसके हिसाब से भी प्रोटोन बीम थेरेपी अच्छे हैं. कैसे अच्छे हैं क्योंकि रेडिएशन थेरेपी की वजह से आपके कैंसर सेल तो मरते रहते हैं आपके बॉडी के जो जिस जगह में आपका ट्यूमर हुआ है या तो कैंसर सेल मीन्स कैंसर का जो घाव हुआ है राइट उसमें जो सेल्स होते हैं वो सेल्स तो मरते रहते हैं बट उसके अलावा भी जो हेल्दी सेल्स हमारे बॉडी में होते हैं वो भी इफेक्टेड होते हैं राइट. और वो भी अफेक्ट होते हैं. कैसे अफेक्ट होते हैं ना ये जो रेडिएशन थेरेपी है जो हाईली एंटर करते हैं ह्यूमन बॉडी को जिसके वजह से मीन्स कैंसर सेल के आसपास जो हेल्दी सेल्स होते हैं वो अफेक्ट होते हैं और वो भी मर जाते हैं राइट. इसीलिए ऑथर यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि मीन्स प्रोटॉन बीम थेरेपी आर मच मोर लोकलाइज्ड एंड पावरफुल राइट एंड ऑल्सो सेफ. दिस कैन कॉज सच साइड इफेक्ट्स एज न्यूमोनाइटिस इसोफाजाइटिस एंड बोन मैरो टॉक्सिसिटी और लीड टू द ग्रोथ ऑफ सेकेंडरी कैंसर्स.
सो यहाँ पे ऑथर क्लियरली बोल रहे हैं कि रेडिएशन बीम थेरेपी की वजह से क्या हो सकता है, मींस अदर साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं. मतलब आपको तो पहले कैंसर हुआ होगा, राइट, और जिसको इलाज करने की वजह से आप मींस क्या रेडिएशन ट्रीटमेंट लेते हैं, लेकिन रेडिएशन ट्रीटमेंट की वजह से भी आपको सेकेंडरी कैंसर भी हो सकता है. सेकेंडरी कैंसर मतलब मीन्स हो सकता है इन फ्यूचर, राइट, आपके कोई एक साइट जहाँ पे हेल्दी सेल्स डैमेज होने की वजह से, राइट, वो जगह भी मीन्स कैंसर का फॉर्म ले सकता है. सो बिसाइड मीन्स ग्रोथ ऑफ सेकेंडरी कैंसर, ऑथर यहाँ पे ये भी बोल रहे हैं कि निमोनाइटिस करके एक डिजीज हो सकता है, इसोफाजाइटिस, राइट, एंड बोन मैरो डिजीज भी हो सकता है, बोन मैरो टॉक्सिसिटी, उसके ऊपर भी इम्पैक्ट हो सकता है, या तो आपको सेकेंडरी कैंसर हो सकता है. सो एंड ये जो सेकेंडरी कैंसर किसके वजह से हो सकता है, रेडिएशन ट्रीटमेंट के वजह से, ना कि प्रोटोन बीम ट्रीटमेंट की वजह से, राइट. द ऑथर हियर स्टेटेड टू रिड्यूस डैमेज टू हेल्दी टिश्यूज. सो मीन्स इसका मतलब क्या है ना, ऑथर यहाँ पे बोल रहे हैं कि अगर हमें हेल्दी टिश्यूज को डैमेज नहीं करना है तो हमें करना क्या होगा ना, टू रिड्यूस डैमेज टू हेल्दी टिश्यूज बाय अ स्कैटर्ड डोज ऑफ लो रेडिएशन. सो हमें क्या करना है, हमें जो रेडिएशन छोड़ते हैं हमें हम किसके ऊपर ना, ट्यूमर के ऊपर, राइट, हमें वो रेडिएशन को स्कैटर्ड करना है या तो फिल्टर करना है, राइट. और जो डोज छोड़ रहे हैं, जिस जिस मात्रा में हम छोड़ रहे हैं उस मात्रा को कम कर लेना चाहिए, राइट. तो इसके हिसाब से ऑथर ये बोल रहे हैं, द ऑन्कोलॉजिस्ट रिक्वायर्स, ऑन्कोलॉजिस्ट मीन्स द कैंसर स्पेशलिस्ट, रिक्वायर्स शार्पली डिलाइनेटेड रेडिएशन. डिलाइनेटेड मीन्स व्हाट, डिक्रीज द क्वांटिटी और डिक्रीज द पावर ऑफ रेडिएशन. एंड द प्रोटोन बीम्स आर शेप्ड टू ऑलमोस्ट परफेक्टली मैच द स्पेसिफिक ट्यूमर. और जिसके वजह से वो बोल रहे हैं कि किस हिसाब से प्रोटोन का जो मीन्स प्रोटीन का जो रेंज है, राइट, वो परफेक्टली मैच करता है ट्यूमर के लिए. इसका मतलब प्रोटोन बीम थेरेपी और प्रोटोन का जो रेंज है वो परफेक्टली ट्यूमर को अफेक्ट करता है, एंड एम्ड टू स्ट्राइक इट प्रिसाइजली. एंड पर्टिकुलरली इसका एम मीन्स ट्यूमर को ही इफेक्ट करता है और क्लियरली इफेक्ट करता है, राइट. सो कोलेट्रल डैमेज इज दस मिनिमल. कोलेट्रल डैमेज मीन्स व्हाट, अदर डैमेज दैट यू फाइंड आउट हेल्दी सेल्स डैमेज, राइट. सो इसका मतलब प्रोटोन बीम थेरेपी में भी मीन्स डैमेज होते हैं, लेकिन मीन्स उतने ही नहीं होते हैं जितने मीन्स रेडिएशन थेरेपी में होता है, राइट. सो दैट इज व्हाई द ऑथर स्टेटेड मीन्स कोलेट्रल डैमेज मीन्स डैमेज ऑफ मीन्स अदर सेल्स इज दस मिनिमल. मिनिमल मीन्स बहुत कम होते हैं. सो मेकिंग इट फिजिबल, सो ऑथर यहाँ पे बोल रहे हैं कि प्रोटोन बीम थेरेपी फिजिबल है, पॉसिबल है टू हिट द कैंसर विथ मच बिगर डोजेस, राइट. मेकिंग इट पॉसिबल टू हिट द कैंसर विथ मच बिगर डोजेस, राइट. इन एडिशन, उसके अलावा, राइट, ऑथर यहाँ पे ये भी बोल रहे हैं फोटन्स, राइट, सो दैट इज कॉल्ड एज एक्सरे. सो मेकिंग इट पॉसिबल टू हिट द कैंसर विथ मच बिगर डोजेस. सो अगर चाहें तो हम मीन्स बिगर डोज भी दे सकते हैं. सो जितने डोज देते हैं, जिसके वजह से क्या होता है मीन्स जो आपका व्हाट डू वी से दैट दैट्स कॉल्ड एज अ द कैंसर सेल्स विच आर डैमेजिंग, इफ वी गिव मीन्स बिगर डोजेस, सो मोर नंबर ऑफ द कैंसर सेल्स ऑफ द ट्यूमर विल गेट डिस्ट्रॉय एंड किल्ड ऑल्सो. द ऑथर ऑल्सो स्टेटेड इन एडिशन, उसके साथ फुटन्स, फुटन्स मतलब यहाँ पे एक्सरेज को पॉइंट आउट किया जा रहा है. सो फुटन्स एक्सरेज रिलीज अप टू 90% ऑफ देयर कैंसर फाइटिंग एनर्जी एज दे पेनिट्रेट द स्किन एंड लूज 30% ऑफ, राइट. तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि फुटन बीम थेरेपी जो दिया जाता है और एक्सरेज यहाँ पे जो लाइट पास करता है बॉडी में, सो एक्सरे बॉडी में जो 100% लाइट छोड़ता है तो उसमें से मीन्स 90% ऑफ द कैंसर फाइटिंग एनर्जी, राइट. सो उसमें जो 90% है दे फाइट विद द कैंसर, राइट. एंड
व्हेन दे एंटर द स्किन, जब वो स्किन के अंदर घुसते हैं, वो जो लाइट स्किन बॉडी के अंदर घुसता है, तो उसमें मीन्स 90% एबिलिटी होता है कैंसर के साथ फाइट करने में, राइट? व्हेन दे पेनिट्रेट, पेनिट्रेट मीन्स व्हेन दे एंटर द स्किन, एंड व्हाट हैपेंड ना, दे लूज 30% ऑफ इट बाय द टाइम दे रीच द ट्यूमर. सो वो जो लाइट ह्यूमंस के बॉडी में छोड़ा जाता है ट्यूमर को मीन्स डिस्ट्रॉय करने के लिए, सो जब वो ट्यूमर के पास पहुंचता है, राइट, एट द सेम टाइम व्हाट हैपेंड, इट लूजेस 30%. इट मीन्स 90% लाइट इज गोइंग इनसाइड द ह्यूमन्स बॉडी टू फाइट विद द ट्यूमर. सो बट एट द सेम टाइम इट लूजेस 30% एट द बिगिनिंग, राइट, और व्हेन इट रीचेस टू द ट्यूमर, जब वो ट्यूमर के पास वो लाइट पहुंचता है, सो 30% लूज ही कर जाता है. इसका मतलब 60% का इफेक्ट यहाँ पे होता है, मीनिंग देयर ओवरऑल इफेक्टिव इज रिड्यूस्ड बाय 40%, राइट. सो और ऑथर यहाँ पे वही बोल रहे हैं, इसका मतलब क्या होता है ना, मीन्स फोटन थेरेपी का, राइट, इफेक्टिवनेस कितना होता है, 40% कम हो जाता है. लाइक वी टॉक अबाउट इट, 100% में से जब ह्यूमन बॉडी के अंदर जाता है तो वो 90% जाता है, सो इसका मतलब 10% लूज हो जाता है. बट व्हेन इट रीचेस टू द, जब वो ट्यूमर के पास पहुंचता है, तो 30% लूज कर जाता है, तो इसका मतलब 40% लूज हो गया, राइट, और 40% रिड्यूस हो गया, सो इसका मतलब इसका जो ओवरऑल इफेक्टिवनेस वो 40% कम हो गया, 60% हो गया है. दे ऑल्सो एग्जिट आउट द रियर ऑफ द ट्यूमर टू फर्दर डैमेज हेल्दी टिश्यूज बिहाइंड इट. तो ऑथर यहाँ पे वही बोल रहे हैं कि मीन्स ये ट्यूमर को हिट करने के बाद जब वो बाहर आता है, राइट, तो एट द सेम टाइम, राइट, सो ये क्या करता है, ट्यूमर को तो ये डिस्ट्रॉय किया या तो किल किया, उसके बाद ट्यूमर के बाद जो बाकी मीन्स हेल्दी टिश्यूज है जो कि पीछे रहते हैं, ट्यूमर के पीछे रहते हैं, उनको भी अफेक्ट करता है, राइट, बाय द ऑफ द ट्यूमर टू फर्दर डैमेज हेल्दी टिश्यूज बिहाइंड इट. सो कौन डैमेज करता है, फुटल, नॉट प्रोटन, नॉट प्रोटन, राइट. सो बाय कंट्रोलिंग द स्पीड विद विच इट इज शॉट इन टू द बॉडी, राइट, द प्रोटन बीम इज कैलिब्रेटेड टू बी एट 30% ऑफ इट्स मैक्सिमम इफेक्ट कैसे नियर द स्किन लेवल while gathering full strength when it actually reaches the tumor and it barely exits the body at all. तो author यहाँ पे वही बोल रहे हैं, तो इसका मतलब क्या होता है, photon therapy में भी आपका 60% जो light body के अंदर जाता है, जिसके वजह से means आपका cancer cells और tumor वो तो dead होता रहता है, लेकिन उसके साथ means healthy cells भी जो tumor के पीछे हैं वो भी अफेक्ट होते हैं, और वो भी मीन्स वो भी लीड करते हैं सेकेंडरी कैंसर के हिसाब से. बट इसी के वजह से ऑथर यहाँ पे बोल रहे हैं कि किस हिसाब से मीन्स रेडिएशन का जो थेरेपी है, रेडिएशन जो है प्रोटन रेडिएशन है, सो जिसमें इसको कंट्रोल किया गया है, राइट, किसको कंट्रोल किया गया है, ये जो रेडिएशन है, ये जो लाइट है उसको कंट्रोल किया गया है, लाइट का जो स्पीड है उसको कंट्रोल किया गया है, जब वो ये बॉडी के अंदर छोड़ा जाता है, विच इट इट्स शॉट इन टू द बॉडी, द प्रोटन बीम इज कैलिब्रेटेड टू बी एट 30% ऑफ इट्स मैक्सिमम एफिकेसी. सो जब वो प्रोटन रेडिएशन, राइट, और प्रोटन लाइट जब छोड़ा जाता है बॉडी के अंदर, सो 30% उसका मैक्सिमम इफेक्ट होता है मींस स्किन में, नियर द स्किन लेवल. एट द सेम टाइम इसका जो पूरा का पूरा मींस पावर है और इफेक्ट है, राइट, सो ये ट्यूमर के ऊपर आता है जब ये ट्यूमर के पास पहुंचता है. एंड ऑथर यहाँ पे ये भी बोल रहे हैं कि इट बेयरली एग्जिस्ट द बॉडी एट ऑल. सो ये मीन्स इसका काम है ट्यूमर को अटैक करना, ना कि ट्यूमर को मीन्स पास करके बॉडी को मीन्स बॉडी को एग्जिस्ट करे. नो, इट इसका काम है सिर्फ ट्यूमर को ही अटैक करेगा, या तो ये लाइट सिंपली ट्यूमर को ही डिस्ट्रॉय करेगा, राइट, किसका, ना प्रोटन लाइट का, राइट, और प्रोटन बीम का. कुमार की ऑल्सो सेज द ट्रीटमेंट इज मोस्ट रिकमेंडेड फॉर दोज हुज
लोकलाइज्ड कैंसर हैज नॉट स्प्रेड टू डिस्टेंट पार्ट ऑफ द बॉडी। तो ये जो प्रोटॉन बीम थेरेपी है वो किसको मिल सकता है, या हु कैन गेट दिस ट्रीटमेंट? सो कौन ये कौन वो पेशेंट है जिनको ये ट्रीटमेंट मिल सकता है? सो ऑथर बोल रहे हैं कि ये ट्रीटमेंट उन्हीं को मिल सकता है जिनको राइट बिगिनिंग स्टेज में ही कैंसर हुआ है। इसका मतलब मीन्स एक पर्टिकुलर एरिया में कैंसर हुआ है, और ये कैंसर मीन्स ये कैंसर सब्सटेंस मीन्स बॉडी के दूसरे पार्ट को स्प्रेड नहीं हुए होंगे, राइट? उन्हीं लोगों को ये कैंसर मीन्स प्रोटॉन बीम थेरेपी दिया जाता है, राइट? द सक्सेस रेट अगेंस्ट प्रोस्टेट कैंसर, सो प्रोस्टेट कैंसर जिन लोगों को हुआ है, राइट? सो उनमें से बहुत सारे लोगों को सक्सेस मिला है। द ऑथर स्टेटेड दैट फॉर एग्जाम्पल, सो अगर प्रोस्टेट कैंसर का परसेंटेज देखा जाए तो इज अराउंड 90-95% ऑफ पीपल। सो 90 से लेके 90-95% पीपल हैव गॉट द सक्सेस, राइट, हु हैव प्रोस्टेट कैंसर। जिन जिन लोगों को प्रोस्टेट कैंसर हुआ है उनमें से 90% लोगों को मीन सक्सेस मिला है, 90 से लेके 95 तक, राइट? सो लेकिन प्रोटॉन थेरेपी सक्सेस अगेंस्ट मेनी ऑफ द 130 नोन फॉर्म्स ऑफ कैंसर। उसके अलावा भी प्रोटॉन थेरेपी का जो सक्सेस है, राइट, वो 130 नोन फॉर्म्स ऑफ कैंसर। सो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ कैंसर ऑकर टू द ह्यूमन बॉडी, एंड यहाँ पे दिया गया है कि प्रोटॉन थेरेपी के वजह से वो 130 डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ कैंसर को भी क्या किया गया है ना, मीन्स सक्सेसफुली रिमूव किया गया है। ऑथर के हिसाब से अ रिसेंट स्टडी लेड बाय कोमाकी एंड हर हस्बैंड डॉक्टर जेम्स कॉक्स। सो एक रिसर्च से पता चला है और रिसेंट स्टडी से पता चला है कि कोमाकी और उनके जो हस्बैंड हैं जिनका नाम डॉक्टर जेम्स कॉक्स है, और जो कि हेड ऑफ द डिवीजन है मींस हेड ऑफ द डिवीजन ऑफ रेडिएशन ऑन्कोलॉजी एट यूटीएमडी एंडरसन कैंसर सेंटर, मतलब वो भी यूटीएमडी एंडरसन कैंसर सेंटर के मींस हेड है रेडिएशन डिपार्टमेंट में, और रेडिएशन ऑन्कोलॉजी के वो हेड है, राइट? और वो यहाँ पे ये पॉइंट आउट कर रहे हैं, और हु शोज दैट प्रोटॉन थेरेपी व्हेन यूज्ड साइमल्टेनियसली विद केमोथेरेपी टू ट्रीट लंग कैंसर, लोगों को जो लंग का कैंसर होता है, राइट, उसके लिए अगर मींस दो चीज साइमल्टेनियसली दिया जाए, जैसे कि प्रोटॉन ट्रीटमेंट, उसके अलावा केमोथेरेपी। सो केमोथेरेपी इज कॉल्ड एज अ काइंड ऑफ अ फिजिकल एक्सरसाइज, राइट, और कॉल्ड एज अ मींस मसाज, यू कैन से। सो व्हाई नॉट टू ट्रीट लंग कैंसर, राइट? सो जब मीन्स किसी को प्रोटॉन के साथ केमोथेरेपी साइमल्टेनियसली दिया जाता है लॉन्ग कैंसर के लिए, सो इट कॉजेस सिग्निफिकेंटली लेस डैमेज टू सराउंडिंग हेल्दी सेल्स देन अदर फॉर्म्स ऑफ रेडिएशन। सो अगर देखा जाए रेडिएशन की वजह से हेल्दी सेल्स डैमेज होते हैं, एंड लॉन्ग कैंसर में अगर मीन्स प्रोटॉन थेरेपी के साथ केमोथेरेपी दिया जाए तो मीन्स इफेक्टिवली बहुत ही कम डैमेज हो सकता है हेल्दी सेल्स का, राइट? सो द ऑथर ऑल्सो स्टेटेड इट इज ऑल्सो पर्टिकुलरली इफेक्टिव फॉर चिल्ड्रेन। सो प्रोटॉन थेरेपी और प्रोटॉन का जो ट्रीटमेंट है वो बहुत इफेक्टिव है चिल्ड्रेन के लिए, बच्चों के लिए, क्योंकि बिकॉज इट कॉजेस लिटिल, क्योंकि इसके वजह से बहुत ही कम लोग, राइट, मीन्स सफर करते हैं। इट कॉजेस लिटिल इफ एनी collateral damage, so it causes any means collateral damage means it does not do, iske wajah se bahut hi kam damage hota hai human's body mein, right? So if any collateral damage means indicating to any kind of a other healthy cells damage to their still growing tissues and organs. So you can see that what means here it the author is stating that author यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि means अगर means बच्चों को कैंसर होता है और बच्चों में ये means प्रोटॉन बीम थेरेपी दिया जाता है जिसके वजह से means बहुत ही कम डैमेज होते हैं बच्चों में, क्योंकि बच्चों में वो means वो
what do we say that means unme wo ability hota hai, right? That what na they can develop the tissues and organs, right? So collateral damage to their still growing tissues and organs. So their organs and their tissues are means in a grown up stage, right? So likewise, the elderly are strong candidate because tissues and organs surrounding their tumors are often too weak, right, to withstand the more commonly employed रेडिएशन ट्रीटमेंट. जो यहाँ पे ऑथर अगर कंपेयर करते हैं तो वो बोलते हैं कि बच्चों को बहुत ही कम डैमेज होता है उनके टिश्यूज एंड उनके ऑर्गेन्स के ऊपर, क्योंकि उनके टिश्यूज एंड उनके जो ऑर्गेन्स हैं वो ग्रोन अप स्टेज में होते हैं, लेकिन एल्डरली में वो चीज़ नहीं होता है. सो एल्डरली मीन्स यू कैन टॉक अबाउट ओल्ड पीपल, राइट? सो ओल्ड पीपल आर स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट्स, राइट? ओल्ड लोगों को बहुत ही मात्रा में कैंसर होता रहता है, और यहाँ पे अगर देखा जाए, राइट, सो उनके जो टिश्यूज एंड उनके जो ऑर्गेन्स है वो बहुत ही वीक होते हैं, राइट, इन कंपेयर टू चिल्ड्रन, राइट? एंड मीन्स दे कैन नॉट ऑल्सो हैंडल रेडिएशन ट्रीटमेंट. सो मीन्स उनके जो टिश्यूज एंड ऑर्गेन्स वीक होते हैं, इसके वजह से वो रेडिएशन ट्रीटमेंट भी ठीक से ले नहीं सकते हैं, राइट? डॉक्टर कुमार की ऑल्सो स्ट्रेसेस ऑल्सो गिव्स इम्पोर्टेंस दैट द साइड इफेक्ट्स आर मिनिमल. सो प्रोटोन थेरेपी की वजह से जो साइड इफेक्ट होते हैं वो बहुत ही कम होते हैं. इसका मतलब ये नहीं कि होते नहीं है, होते हैं, लेकिन इतने ही नहीं होते हैं जितने रेडिएशन थेरेपी और रेडिएशन ट्रीटमेंट में होता है. नोटिंग One patient who played a round of golf following each of his daily outpatient treatment. So author Dr. Richu Kokoma ki yahan pe ye point out karte hain kaise proton therapy ke wajah se, right? So means the author stated that means that one of his patient or one of her patient, right, always get into, you know, comfortable and also free from one's cancer disease, and also start playing golf, right? And means every day one patient is means removing or recovering from the cancer disease. So har ek din means ek ek patient kis hisab se theek hote hain aur wo kis hisab se acche se khel pate hain, golf khelte hain, right? And they go out also, wo means ठीक होके घर भी जाते हैं. सो ऑथर का ये भी कहना है कि पेशेंट थिंक दिस इज फेबुलस, राइट? पेशेंट थिंक दिस इज फेबुलस मीन्स व्हाट ना, मीन्स जो कैंसर पेशेंट उनके पास आते हैं उनके हिसाब से प्रोटोन थेरेपी बहुत ही सही है, राइट? एंड जब वो ये पूछते हैं क्यों, राइट, सो दे रेयरली गेट सिक फ्रॉम प्रोटोन ट्रीटमेंट इटसेल्फ. सो मीन्स वो कभी भी प्रोटोन ट्रीटमेंट की वजह से means sick में नहीं होते हैं, right? Like what means they rarely get sick or they rarely get any other kind of a disease, right? Because of the proton treatment, right? So उनके हिसाब से author ये बोल रहे हैं कि patient हमेशा बोलते हैं, right? That they are means that they feel like what na proton treatment is nothing but one of the best treatment. Right, they can tolerate compared to Putin treatment. So Putin treatment ke comparison se means or comparison mein proton treatment bahut hi sahi hai, aur wo proton treatment ko tolerate kar sakte hain lekin Putin treatment ko tolerate kar nahi sakte. Isiliye to wo bolte hain ki aap sure hain humko proton treatment milega? Are you sure you are giving me the treatment, right? Agar mujhe treatment aap de rahe ho तो कौन सा ट्रीटमेंट दे रहे हो, प्रोटोन ट्रीटमेंट और फुटन ट्रीटमेंट? अगर प्रोटोन ट्रीटमेंट देते हैं तो वो प्रोटोन ट्रीटमेंट को अच्छे से टॉलरेट कर पाते हैं, लेकिन फुटन ट्रीटमेंट को कर नहीं पाते हैं. नाउ द थर्ड यूनिट सेज दैट सर्जरी, रेडिएशन, केमोथेरेपी एंड प्रोटोन फुटन थेरेपी वर द मेथड्स यूज्ड फॉर ट्रीटिंग कैंसर बिफोर प्रोटोन थेरेपी वॉज अडॉप्टेड. To know more about proton therapy, let's read the following unit. So, पहले क्या होता था? पहले सर्जरी होते थे,
रेडिएशन सर्जरी मतलब दैट्स कॉल्ड एज यू नो लाइट यहाँ पे डाला नहीं जाता था, मीन्स मैनुअल होता था, लोग मीन्स क्या करते थे, ट्यूमर को काट देते थे, ऑपरेशन करते थे, सर्जरी करते थे. सो रेडिएशन भी होता था, उस सर्जरी के बाद रेडिएशन भी होता था, मतलब लाइट छोड़ के मीन्स क्या करते थे, जिस एरिया में ट्यूमर हुआ है, जिस एरिया में कैंसर हुए हैं, उस पर्टिकुलर एरिया को रिमूव किया जाता था. केमोथेरेपी भी दिया जाता था, राइट. सो अभी भी दिया जा रहा है केमोथेरेपी, और सर्जरी भी किया जाता है, रेडिएशन भी किया जाता है, राइट. एंड फुटन थेरेपी, राइट, वेयर द मेथड. सो उसके बाद आया फुटन थेरेपी, राइट. सो हमें पता है फुटन थेरेपी क्या है. फुटन थेरेपी के वजह से मीन्स जिस एरिया में मीन्स आपका ट्यूमर हुआ है या तो कैंसर हुआ है, उसी एरिया को लाइट डाल के क्या किया जाता है, उसको रिमूव किया जाता है, राइट. तो लेकिन ये सारे क्या है, मेथड्स थे, राइट, किसके लिए, कैंसर के लिए, राइट. लेकिन ये सारे जो मेथड है वो प्रोटोन थेरेपी से पहले आए हैं, राइट. सो लेकिन मीन्स उसके बाद प्रोटोन ट्रीटमेंट आया, प्रोटोन थेरेपी आया, जिसके वजह से कैंसर डिजीज को मीन्स हम क्या कर सकते हैं, मीन्स कंफर्टेबली रिमूव कर सकते हैं विदाउट हैम्परिंग टू एनी अदर हेल्दी सेल्स और टिश्यूज और ऑर्गेन्स. सो मीन्स इस प्रोटोन थेरेपी की वजह से हम बाकी हेल्दी सेल्स को डिस्टर्ब नहीं करते हैं, या तो उनको डैमेज नहीं करते हैं, राइट, इतना डैमेज नहीं करते हैं. The author stated that she entered medical school in Hiroshima. So, Mansa Kumaki was taught that surgery was the only viable cancer cure. Right? So, author जब Mansa Hiroshima के जो मेडिकल स्कूल है वहां पे जब वो घुसे, राइट. सो रिचुको कुमाकी वाज टॉट, रिचुको कुमाकी को ये कहा गया कि सर्जरी के अलावा और कोई चारा नहीं है. इट मीन्स सर्जरी वॉज द ओनली पॉसिबल कैंसर ट्रीटमेंट. सर्जरी की वजह से सिर्फ कैंसर को मीन्स ठीक किया जा सकता है. सर्जरी का मतलब मैनुअली यू कट द स्किन, राइट, एंड यू कट द ट्यूमर, राइट. बट इन द 1970s, सो वाइल डूइंग हर एक्सटेंसिव इंटर्नशिप रेसिडेंसी एंड फेलोशिप इन मिलोकी. सो ऑथर यहाँ पे बोल रहे हैं कि किस हिसाब से वो एक स्टेप से लेके दूसरे स्टेप तक, राइट, पहुंचे, राइट, एक्सटर्नशिप किए, इंटर्नशिप किए, रेसिडेंसी एंड फेलोशिप इन मिलो की. सो जब वो ये मीन्स कैंसर के ऊपर स्टडी किए, राइट, सो डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस वो कवर किए मिलो की में, राइट, तो उन्होंने ये कहा कि शी बिगेन लर्निंग. सो वहां से उनको ये समझ आई कि हाउ रेडिएशन कुड क्योर पीपल, राइट. सो सिर्फ सर्जरी की वजह से कैंसर को क्योर नहीं किया जा सकता है, रेडिएशन की वजह से भी मीन्स कैंसर को क्योर किया जा सकता है. रेडिएशन का मतलब लाइट डाल के, ह्यूमन बॉडी में लाइट डाल के उस एरिया को भी मीन्स जिस एरिया में कैंसर हुआ है उस एरिया को ठीक किया जा सकता है. द ऑथर स्टेटेड दैट एंड दैट गिव इट अ डिफरेंट मीनिंग टू मी देन जस्ट द एटॉमिक बॉम्ब. सो ऑथर के हिसाब से लाइट सिर्फ एटॉमिक बॉम्ब में यूज होके ह्यूमन को अफेक्ट पहुंचाने में यूज नहीं होता है. लाइट के वजह से भी मीन्स हम क्या कर सकते हैं, कैंसर जैसे टेरिबल डिजीज को हम ठीक भी कर सकते हैं, राइट. एटॉमिक बॉम्ब का जो लाइट के वजह से क्या हुआ था, बहुत सारे लोग मरे थे, राइट. सो मेनी ऑफ द पीपल गेट इनटू अफेक्ट एंड दे डाइड आल्सो. बट दिस पर्टिकुलर रेज, राइट, ऑल्सो हेल्प द पीपल टू मीन्स रिकवर फ्रॉम कैंसर डिजीज. तो उनके हिसाब से शी सेज शी केम टू व्यू लोकलाइज्ड रेडिएशन ट्रीटमेंट एज लेस हार्मफुल देन केमोथेरेपी. सो उनके हिसाब से क्या ना, जो लोकल में रेडिएशन ट्रीटमेंट या तो लाइट डाल के जो ट्रीटमेंट किया जाता है, सो वो बहुत ही कम हार्मफुल है, राइट, केमोथेरेपी. सो इसका मतलब केमोथेरेपी की वजह से भी क्या होता है ना, पीपल गेट अफेक्टेड एंड पीपल मे नॉट क्योर द मीन्स कैंसर डिजीज, राइट. बट रेडिएशन ट्रीटमेंट के वजह से क्या हो सकता है, हम मीन्स कैंसर डिजीज को रिकवर मीन्स ठीक
ठीक कर सकते हैं। सो इसीलिए उन्होंने ये कहा कि मीन्स रेडिएशन ट्रीटमेंट आज लेस हार्मफुल देन केमोथेरेपी। एंड ऑथर का ये भी कहना है, एंड ही शी रियलाइज्ड दैट इट कुड नॉट बी इक्वेटेड एट ऑल, राइट। हम ये भी नहीं कह सकते कि सारे के सारे सेम ही है, राइट। मतलब सारे जो डिजीज है लाइक सर्जरी, देन आफ्टर रेडिएशन, देन आफ्टर फोटन थेरेपी, देन आफ्टर केमोथेरेपी, सारे के सारे इक्वेटेड नहीं है या तो इक्वल नहीं है, राइट। सो दैट इट कुड नॉट बी इक्वेटेड एट ऑल विद द स्कैटर्ड अनकंट्रोल्ड रेडिएशन टू द होल बॉडी दैट कम्स विद एक्सपोजर टू एन एटमिक बॉम्ब, राइट। सो शी सेड दैट, राइट, मीन्स यू कैन नॉट मेक करेक्ट और कॉल्ड इट कुड नॉट बी इक्वेटेड एट ऑल with the scattered uncontrolled radiation to the whole body that come with exposure to an atomic bomb. If because of the atomic bomb ke wajah se agar pure body mein uska effect hua hai, right, to hum radiation ke wajah se usko man se theek bhi nahi kar payenge, right. You cannot also use means that proton therapy into the whole body. In 1985, so what happened, she and Cox, so she matlab Ritu Kukumaki and means Cox means referring to James Cox, right. So who is James Cox kaun hai na unke husband. She and Cox went to Colombia, so means Ritu Kukumaki and James Cox in the year of 1985 went to Colombia, matlab wo dono Colombia gaye kahan pe na Colombia Presbyterian Medical Center, राइट। सो न्यूयॉर्क में मींस कोलंबिया प्रेस्बाइटेरियन मेडिकल सेंटर है, वहां पे वो गए किस लिए, ना टू वर्क विद डॉक्टर एरिक हल। सो डॉक्टर एरिक हल मींस हु वाज आल्सो वर्किंग राइट इन दिस मींस रेडिएशन थेरेपी, राइट, उनके पास गए। देन अ लीडिंग इंटरनेशनल अथॉरिटी, राइट। सो डॉक्टर एरिक हल देन अ लीडिंग इंटरनेशनल अथॉरिटी on the effects of atomic bomb on humanity. So Dr. Eric Hall उस time पे बहुत ही बड़े means क्या international authority थे, किसके ऊपर, ना atomic bomb के ऊपर, right. So और atomic bomb का human के ऊपर क्या effect है, Dr. Eric Hall means leading international authority उसके ऊपर थे। In 1988, so क्या हुआ, Now she began putting her years of research to work at UT MD Anderson, right. She began putting her years of research to work. So Ritu Kukumaki started working at UT MD Anderson, right. Putting her years of research to work at UT MD Anderson. Though protons were discovered, the protons were discovered by Ernest Rutherford in 1919. So writer के हिसाब से ये कहा गया है, ये जो protons ionized particles है, उनका जो discover हुआ था, वो 1919 में हुआ था। And इसको discover कौन किए थे? Ernest Rutherford, right? So Ernest Rutherford करके एक researchers थे, एक scientist थे, जिन्होंने proton और ionizing particles in protons को डिस्कवर किए थे। कौन सी ईयर में? 1919 में। प्रोटॉन थेरेपी डिड नॉट कमेंस अंटिल 1954। हो सकता है प्रोटॉन का जो डिस्कवर 1919 में हुआ हो अर्नेस्ट रदरफोर्ड के वजह से, राइट, लेकिन ये जो ट्रीटमेंट है, प्रोटॉन ट्रीटमेंट है, वो स्टार्ट ही नहीं हुआ 1954 से पहले, राइट। प्रोटॉन थेरेपी डिड नॉट कमेंस अंटिल 1954। So at Berkeley Nuclear Physics Lab, right? So इसका मतलब means Berkeley Nuclear Physics Lab में ये जो means proton therapy को discover किया गया 1954 में, right? So उससे पहले ये discover नहीं हुआ था। The author stated the Harvard Cyclotron Laboratory, the Harvard Cyclotron Laboratory partnered with the Massachusetts General Hospital. So Harvard Cyclotron Laboratory, right?
So associated with the MGH or Massachusetts General Hospital to begin treating cancer patients in 1961. So you कैन गेट द आंसर लाइक वॉट ना, ये जो दोनों हॉस्पिटल्स हैं, एक है लेबोरेटरी एंड दूसरा है हॉस्पिटल, ये दोनों के, सो लेबोरेटरी मीन्स हार्वर्ड साइक्लोट्रॉन लेबोरेटरी, एंड इनका पार्टनरशिप मैसाचुसेट्स जनरल हॉस्पिटल के साथ होके मीन्स कैंसर पेशेंट को ट्रीटमेंट प्रोटोन थेरेपी की वजह से किया गया, लेकिन कब से ना 1961 से. बट द नेसेसरी टेक्नोलॉजी इज सो एक्सपेंसिव दैट ट्रीटमेंट रिमेंड कन्फाइंड टू फिजिक्स रिसर्च लैब्स अंटिल 1990. तो इसका मतलब 1919 में प्रोटोन थेरेपी का डिस्कवर हो चुका था, लेकिन 1954 में बर्कली न्यूक्लियर फिजिक्स लैब में इसको मीन्स यूज किया गया. उसके बाद दो इंस्टीट्यूट जैसे कि एक हार्वर्ड साइक्लोट्रॉन लैबोरेटरी, राइट, एसोसिएटेड विद द मैसाचुसेट्स जनरल हॉस्पिटल. सो हार्वर्ड साइक्लोट्रॉन लैबोरेटरी मैसाचुसेट्स के हॉस्पिटल के साथ एसोसिएट होके कैंसर पेशेंट का जो ट्रीटमेंट 1961 में शुरू किया. बट प्रॉब्लम ये हुआ कि इसमें जो टेक्नोलॉजी यूज होते हैं, राइट, सो और इसका जो ट्रीटमेंट है वो बहुत एक्सपेंसिव है, जिसके वजह से मीन्स ये जो पर्टिकुलर ट्रीटमेंट, राइट, सो कहाँ पे रुका ना, कन्फाइंड टू फिजिक्स रिसर्च लैब अंटिल 1990. सो 1990 तक ये फिजिक्स लैब रिसर्च लैब में रेस्ट्रिक्टेड होके रहा, मतलब इसका ट्रीटमेंट यूज नहीं हो पाया. एंड दैट इज व्हेन द प्रोटोन ट्रीटमेंट सेंटर ओपन्ड एट लोमा लिंडा यूनिवर्सिटी मेडिकल सेंटर इन साउदर्न कैलिफोर्निया टू ऑफर द फर्स्ट हॉस्पिटल बेस्ड प्रोग्राम. सो ऑथर के हिसाब से मीन्स उसी समय प्रोटोन ट्रीटमेंट सेंटर ओपन हुआ कहाँ पे ना, लोमा लिंडा यूनिवर्सिटी मेडिकल सेंटर में, राइट. सो जहाँ पे, और ये जो लोमा लिंडा यूनिवर्सिटी है वो साउथ साइड कैलिफोर्निया में था, राइट. सो ये पहला यूनिवर्सिटी था जो कि मीन्स हॉस्पिटल जो कि ऑफर करता था प्रोटोन थेरेपी और प्रोटोन ट्रीटमेंट, राइट. और ये मीन्स पहला हॉस्पिटल बेस्ड प्रोग्राम था. सो इंट्रीग्यूड बाय द प्रोटोन थेरेपी रिसर्च देन अवेलेबल, सो कॉस्ट बाय द प्रोटोन थेरेपी रिसर्च देन अवेलेबल. सो उसी समय में प्रोटोन थेरेपी रिसर्च भी अवेलेबिलिटी हुआ. कोमा की, डॉक्टर रिचुको कोमा की एंड डॉक्टर जेम्स कॉक्स, राइट, सो विजिट किए थे कहाँ पे, लोमा लिंडा, राइट, हॉस्पिटल. सो हमें पता है लोमा लिंडा यूनिवर्सिटी मेडिकल सेंटर, जहाँ पे मीन्स ये जो प्रोटोन ट्रीटमेंट अवेलेबल था, राइट, क्योंकि ये एक हॉस्पिटल बेस्ड प्रोग्राम था, राइट. सो ऑथर एंड हर हस्बैंड विजिटेड लोमा लिंडा, राइट, सो एंड बिगेन टू पुश फॉर अ सिमिलर यूनिट एट यूटीएमडी एंडरसन व्हेन दे रिटर्न टू हॉस्टन. तो यहाँ पे मीन्स रिट्सुको कोमा के एंड जेम्स कॉक्स रिक्वेस्ट किए थे, किसको रिक्वेस्ट किए थे, लोमा लिंडा को, राइट. सो लोमा लिंडा को रिक्वेस्ट किए थे कि मीन्स कैंसर थेरेपी और कॉल्ड जो प्रोटोन थेरेपी, राइट, मीन्स प्रोटोन थेरेपी शुड बी अलाउड एट यूटीएमडी एंडरसन, राइट, सो हॉस्टन वेयर दे कैन गिव मीन्स दैट ट्रीटमेंट टू द पीपल, राइट. व्हाट काइंड ऑफ अ ट्रीटमेंट, नाउ दैट्स कॉल्ड एज अ प्रोटोन थेरेपी ट्रीटमेंट, शुड बी गिवन टू द पीपल. सो देयर एफर्ट्स पेड ऑफ, और मीन्स वो चाहते थे कि लोमा लिंडा मीन्स क्या करें, मैंने अप्रूव करें, राइट, कि प्रोटोन थेरेपी का यूज, राइट, यूटीएमडी एंडरसन में हो सके. सो देयर एफर्ट्स पेड अप इन 2006, राइट. सो फाइनली उनका जो कोशिश था वो 2006 में मीन्स सक्सेसफुल व्हेन द 125 मिलियन डॉलर प्रोटोन थेरेपी सेंटर ओपन्ड इट्स डोर्स ऑफरिंग अ कंप्लीट रेंज ऑफ प्रोटोन ट्रीटमेंट्स. सो 125 मिलियन डॉलर, राइट, खर्च करके एक प्रोटोन ट्रीटमेंट सेंटर ओपन किया गया जिसमें प्रोटोन ट्रीटमेंट ऑफर किया जाता था पेशेंट को. सो ये एक ऐसा फैसिलिटी था, राइट, कहाँ पे ना, साउथ वेस्ट में, राइट. सो साउथ वेस्ट के अलावा इन एडिशन टू हॉस्टन एंड लोमा लिंडा,
Right. So the nation now has centers in Florida, Indiana, and Massachusetts, with several more being planned. So राइटर के हिसाब से सिर्फ साउथ वेस्ट में मीन्स प्रोटोन ट्रीटमेंट नहीं मिल रहा है, राइट? सो मीन्स लोमा लिंडा यूनिवर्सिटी, राइट, एंड ऑल्सो फ्लोरिडा, इंडियाना एंड मैसाचुसेट्स, एंड उसके अलावा बहुत सारे बाकी जगहों पे भी प्लान किया गया है कि प्रोटोन थेरेपी मिले टुडे, और प्रोटोन थेरेपी ट्रीटमेंट दिया जाए टुडे। सो आज अगर देखा जाए कुमा की एंड उनके जो दोस्त हैं, कलिग्स हैं, ऑफिस कलिग्स, ट्रीट थोरैसिक मैलिग्नेंसीज। सो टुडे कुमा की एंड हर कलिग्स ट्रीट थ्रोट थोरैसिक मैलिग्नेंसी। थोरैसिक मैलिग्नेंसी का मतलब क्या होता है कि मीन्स अ पीपल हु आर अफेक्टेड विद द थ्रोट, राइट, थ्रोट कैंसर, राइट। सो थेरेपी दैट रिक्वायर्स, सो यहाँ पे भी ट्रीटमेंट चाहिए, राइट? और इस ट्रीटमेंट के लिए क्या रिक्वायर्स है ना, थेरेपी दैट रिक्वायर्स अ टीम ऑफ 7 डॉक्टर्स, राइट? सो एक टीम में 7 डॉक्टर्स हो, बहुत सारे फिजिशियंस हो, एंड डॉजीमेट्रिस्ट। डॉजीमेट्रिस्ट मीन्स दैट्स कॉल्ड एज मीन्स यू कैन से दैट वन ऑफ द मीन्स मेडिसिन स्पेशलिस्ट, एंड अ कपल डजन टेक्नीशियन, एंड बहुत सारे टेक्नीशियंस भी हों। सो इन 10 to 15 पेशेंट्स डेली, विद 4 ऑफ देम टेकिंग प्रोटोन थेरेपी। सो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि किस हिसाब से कोमा की एंड उनके जो कलीग्स हैं वो किस हिसाब से ट्रीटमेंट कर रहे हैं जिन लोगों को मीन्स थ्रोट कैंसर या थोरासिक मैलिग्नेंसी हुआ है, राइट? सो और जहाँ पे थेरेपी रिक्वायर करता है मीन्स 10 से 15 पेशेंट को अगर डेली मीन्स ट्रीटमेंट देना है तो उसके लिए 7 डॉक्टर चाहिए होते हैं। सो बहुत सारे फिजिशियंस भी होते हैं, और बहुत सारे मेडिसिन स्पेशलिस्ट भी होते हैं, और बहुत सारे टेक्नीशियंस भी होते हैं, जिसके वजह से 10 से लेके 15 पेशेंट्स डेली, राइट, मीन्स प्रोटोन थेरेपी उनको मिल सके, लाइक अदर रेडिएशन ट्रीटमेंट्स। सो मीन्स जैसे कि बाकी रेडिएशन ट्रीटमेंट में, राइट, प्रोटोन थेरेपी रन्स अबाउट 7 वीक्स। सो अदर रेडिएशन ट्रीटमेंट्स, बाकी रेडिएशन ट्रीटमेंट्स भी चलता है, जैसे कि फोटन थेरेपी, एक्सरेज, राइट? सो मीन्स एंड रेडिएशन ट्रीटमेंट, ये सब तो चल रहा है, लेकिन प्रोटोन थेरेपी जो ट्रीटमेंट है वो हफ्ते में 7 दिन होता रहता है, राइट? सो इन ऑल, सो अगर देखा जाए द प्रोटोन थेरेपी सेंटर विद द डॉक्टर एंड्रयू ली एज मेडिकल डायरेक्टर ट्रीट्स 75 to 80 पेशेंट्स डेली। सो राइटर के हिसाब से मीन्स प्रोटोन थेरेपी के वजह से सो एक डॉक्टर जो जिनके नाम डॉक्टर एंड्रयू ली है, जो कि मेडिकल डायरेक्टर हैं, सो वो 75 से लेके 80 पेशेंट्स को डेली ठीक करते रहते हैं और ट्रीटमेंट करते रहते हैं। सो ऑथर के हिसाब से टू कुमा की दिस इज जस्ट द बिगिनिंग। सो कुमा की के हिसाब से ये तो बिगिनिंग है, ये शुरुआत है, राइट? आवर फिजिसिस्ट हैव ऑलरेडी मेड अ मशीन हियर दैट क्रिएट्स अ स्कैनिंग बीम। सो ऑथर के हिसाब से मीन्स ये बिगिनिंग है, प्रोटोन थेरेपी और प्रोटोन थेरेपी को और भी अच्छा किया जा रहा है। सो ऑथर के हिसाब से जो फिजिसिस्ट हैं, जो रिसर्चर्स हैं, राइट, वो मीन्स एक ऐसा मशीन बना रहे हैं जिसके वजह से क्या हो सकता है, दैट क्रिएट्स अ स्कैनिंग बीम। किस हिसाब से वो लाइट, बीम का मतलब लाइट है, उस लाइट को स्कैन करके बॉडी में छोड़ा जा सकता है, राइट? शी सेज वी आर द ओनली प्लेस इन द वर्ल्ड विद अ स्कैनिंग बीम। सो राइटर के हिसाब से मीन्स कैंसर ट्रीटमेंट के लिए उनके पास जो प्रोटोन थेरेपी है, राइट, वो प्रोटोन थेरेपी मीन्स स्कैन भी होता रहता है, मतलब उसका जो लाइट है वो स्कैन भी होता है, राइट? और मीन्स UTMD एंडरसन हॉस्पिटल में क्या ये स्कैनिंग बीम है, राइट? ये पर्टिकुलर मीन्स प्लेस है जहाँ पे स्कैनिंग बीम होता है, मतलब लाइट को फिल्टर करके छोड़ा जाता है, सो दैट इट विल नॉट अफेक्ट टू द अदर हेल्दी सेल्स, विच मीन्स, जिसका मतलब क्या होता है ना, मीन्स मेडिकल एक्सपर्ट्स कैन रिमूव न्यूट्रॉन कंटामिनेशन। सो उनके हिसाब से मीन्स क्या हो सकता है, वो न्यूट्रॉन कंटामिनेशन जो ह्यूमन बॉडी को होता है, राइट? सो जिसके वजह से न्यूट्रंस, राइट,
are created when protons enter the body, right? Though it happens rarely, they can cause secondary malignancy, right? So author ke hisab se jo neutron hai, which is responsible for causing secondary, means a cancer, harmful cancer, right? So proton beam therapy mein kya hota hai? Neutron hota hai. Aur is neutron ke wajah se kya hota hai? Ke secondary malignancy or secondary harmful cancer bhi ho sakta hai. हो सकता है वो अभी ना हो सकता है 10 साल के बाद या तो मींस उससे भी बाद, लेकिन हो सकता है. सो एंड यहाँ पे स्कैनिंग बीम के वजह से क्या हो सकता है ना, ये जो न्यूट्रन प्रोटॉन बीम में है उसको फिल्टर करके छोड़ा जा सकता है, राइट. सो शी ऑल्सो बिलीव्स दैट, रिचुको कुमार की ये भी बिलीव करते हैं कि प्रोटॉन थेरेपी एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट टू द फ्यूचर ऑफ कैंसर केयर. सो प्रोटॉन थेरेपी की वजह से, प्रोटॉन ट्रीटमेंट की वजह से क्या हो सकता है ना, मीन्स हम कैंसर को मीन्स क्या कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं, राइट. एंड ये प्रोटॉन थेरेपी सिर्फ अभी नहीं, मीन्स फ्यूचर में भी कैंसर का, कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए बहुत ही जरूरी है. दीज पेशेंट्स आर ऑलरेडी सिक फ्रॉम कैंसर. सो यहाँ पे जो पेशेंट हैं, कैंसर पेशेंट हैं, राइट, वो ऑलरेडी कैंसर में जुड़े हुए हैं, राइट. शी सेज Why make them get sicker from treatment? So, जो लोग कैंसर में पीड़ित हैं उनको तो बहुत ही मीन्स प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, तो उनको और प्रॉब्लम क्यों दे ट्रीटमेंट दे के, राइट. सो इसका मतलब ऑथर यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि वी शुड नॉट गिव देम, हम उनको रेडिएशन ट्रीटमेंट ना दें, उनको हम फुटन ट्रीटमेंट ना दें, उनको सर्जरी ना करवाएं, उनका केमोथेरेपी ना करवाएं, क्योंकि हमारे पास उससे भी अच्छा ट्रीटमेंट है, दैट्स कॉल्ड एज फुटन ट्रीटमेंट. तो उस फुटन ट्रीटमेंट के वजह से उस कैंसर डिजीज को हम इरेडिकेट कर सकते हैं या तो रिमूव कर सकते हैं, तो उनको हम क्यों मीन्स सफर करवाएं, मतलब और प्रॉब्लम में क्यों डालें. Now we can make them more comfortable. उनको हम comfortable कर सकते हैं by putting them or giving them proton therapy and scanning beam therapy. So killing cancer cells but not killing normal cells. ये रिचुको कुमाकी के means aim है कि हमें cancer cells को ही remove करना है, ना कि normal cells. Now they can live a normal life while getting treatments, right? So, उनको अगर हम ठीक कर सकते हैं तो मीन्स स्कैनिंग बीम थेरेपी या तो प्रोटॉन थेरेपी के वजह से ट्रीट कर सकते हैं, जिसके वजह से वो फिर से नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं. सो वट एवर हैपन्स नेक्स्ट इन द इन दिस फील्ड, डॉक्टर रिचुको कुमाकी एंड हर कलीग्स एट UTMD एंडरसन आर लाइकली टू बी एट द फोरफ्रंट. सो ऑथर यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि क्या आगे जाके होगा, राइट. सो वट एवर हैपन्स नेक्स्ट इन दिस फील्ड, सो क्या होगा आगे जाके, राइट. सो डॉक्टर रिचुको कुमाकी और उनके जो कलीग्स हैं, राइट, सो कहाँ पे ना, UTMD एंडरसन में, राइट. सो वो सबसे पहले आएंगे और दे विल बी द फोरफ्रंट और कॉल्ड एज ए मेन लीडर ऑफ द मंथ दिस पर्टिकुलर ट्रीटमेंट. दिस पर्टिकुलर ट्रीटमेंट मतलब ये जो प्रोटॉन थेरेपी ट्रीटमेंट में मीन्स डेफिनेटली UTMD एंडरसन के मीन्स डॉक्टर्स एंड डॉक्टर रिचुको कुमाकी हम हमेशा पहले ही आएंगे और उनका नाम पहले आएगा, राइट. सो दैट्स व्हाट द ऑथर स्टेटेड, राइट, थ्रू आउट दिस मीन्स अ पर्टिकुलर एसे, वेयर द ऑथर्स मेन विजन इज नथिंग बट टू डिस्कस अबाउट प्रोटॉन थेरेपी और स्कैनिंग बीम थेरेपी एंड हाउ दिस प्रोटॉन बीम थेरेपी एंड स्कैनिंग बीम थेरेपी, राइट, कैन मेक free of cancer diseases, right. So that's all about this story, this essay. I hope that aapko ye means a particular lesson samajh mein aaya hoga. Maine koshish kiya hai ki isko hindi mein means discuss karwaun so that aapko acche se samajh mein aaye, right. So if you find out any other doubts in this particular essay, please means make me your call or called as a, send me your means doubts or query in the comment section. Aap agar chahein to mujhe call bhi kar sakte hain. So mera number 9692119187 and
अगर आप चाहें तो कोई भी क्वेश्चन या तो कोई भी फीडबैक मुझे भेज सकते हैं मेरे ईमेल आईडी में. मेरा ईमेल आईडी यहाँ पे नोटेड है, lecture.in.english@gmail.com. आई होप यू लाइक इट. अगर आपको लाइक हुआ हो तो मुझे कमेंट दे सकते हैं कि मैं इसको आपको मीन्स बाकी जो चैप्टर है हिंदी में समझाऊं या इंग्लिश टू इंग्लिश आपको अच्छा लगता है. तो जो भी आपको ठीक लगे उसी हिसाब से आप कमेंट दीजिए. मैं कोशिश करूंगा इसको मीन्स और अच्छे से आपके सामने प्रेजेंट करूँ. दैट्स ऑल. थैंक यू.